कैपिटल मूवर्स एंड बिल्डर्स ने अचीव किया एक और माइलस्टोन। आप मेरे पीछे देख सकते हैं कैपिटल हाइट्स 2 पर भी सॉइल टेस्टिंग का काम स्टार्ट कर दिया गया है और इंशाल्लाह हमारे बाकी के 4 प्रोजेक्ट्स की तरह अब कैपिटल हाइट्स 2 पर भी तेज कंस्ट्रक्शन होती भी देखेंगे। थैंक यू।